मनुष्य को बिगड़ने के लिए चार साधन हैं। क्या क्या क्या? रूप, यौवन, संपत्ति और बड़ा पद मिल जाना। सुंदर रूप का होना, युवा अवस्था का होना, ज्यादा धन का होना और ऊंची पद की प्राप्ति। ये चारों चीज मनुष्य को बिगाड़ने में देर नहीं करी, तुरंत बिगड़ जाता है। इन चारों चीजों को पाने के बाद अगर विवेक नहीं है तो निश्चित आपकी हानि हो रही है। इसलिए भगवान ने कहा विवेक धारण करो। विवेक कहाँ मिलेगा? बिनु सत्संग विवेक न होई, राम कृपा बिनु सुलभ न सोई।